एक जानवर ऐसा है जो सच में गोली चलाता है, वो है ये पिद्दी सा तमंचा झींगा। जी हाँ, पिस्टल श्रिम्प ही इसका नाम है। जैसे ही कोई शिकार इसके पास आता है तो ये उंगली की बराबर का झींगा अपना हाथ निकालता है जो तमंचे की तरह काम करता है। ये अपने पंजे को ऐसे खोल के लोड सा करता है और शिकार के रेंज में आते ही इतनी तेज अपना पंजा बंद करता है, इतनी तेज कि पानी में एक कैविटेशन बुलबुला बन जाता है जो इतनी स्पीड से निकल कर फटता है कि उसकी आवाज गोली की स्पीड से भी ज्यादा 218 डेसिबल्स तक चली जाती है, जिसकी शॉक वेव से ही सामने वाली मछली का दम निकल जाता है।